स्वागत है आपका हेल्थ केयर ऑफ इंडिया में। और दोस्तों आज मैं बात करूंगा एक्सपर्ट एलएस के बारे में, जो कि 100 ml में आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी। किसी भी मेडिकल से आप ये ले सकते हैं। लेवोसल्बुटामोल सल्फेट एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड एनकोपनीज सिरप है ये। तो आइए जानते हैं किस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा दिया जाता है पेशेंट को, और ये शुगर फ्री है। तो वीडियो में बने रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप नए हों, ताकि नई नई वीडियो और नोटिफिकेशन आपके सामने आते रहे और मेडिसिन की जानकारी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा लेवोसल्बुटामोल, जो इसके अंदर डाला गया है 1 mg, और एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड जिसके अंदर 30 mg डाला गया है, और गोपनीस इसके अंदर 50 mg डाला गया है। तो दोस्तों यदि किसी को खांसी हो, खांसी में बलगम वगैरह आ गया है, या कफ वगैरह जम रहा है, या आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उसकी वजह से आपको नींद वगैरह नहीं आ रही रात को, तो आप ये उस कंडीशन में ये सिर्फ आप ले सकते हैं और घर पे रख सकते हैं। 100 ml में अवेलेबल है। और डोज की बात करूँ तो आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। वैसे डॉक्टर ये रिक्वायरमेंट करते हैं कि दिन में 3 बार लेनी होती है, तो आप भी दिन में 3 बार ले सकते हैं। और 2 से 3 दिन लगते हैं इसको खांसी को अच्छे से ठीक होने में, काफ़ी जल्दी ये असर दिखाती है अपना। और प्राइस की बात करें तो लगभग 80 रुपये की आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों यदि आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, या कफ वगैरह जम गया छाती में और ब्लड वगैरह आ रहा हो, तो आप उस कंडीशन में ये लेवोसल्बुटामोल सल्फेट एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड दे सकते हैं। और यदि इसके बाद आपको उल्टी वगैरह आ रही हो तो आप घबराइए मत। जो आपका कफ वगैरह जमा है तो वो बार आता है, 1-2 बार उल्टी आएगी आपको। तो डॉक्टर द्वारा ये पेशेंट को दिया जाता है और काफ़ी फ़ायदेमंद ये सिरप है, जो कि 100 ml में अवेलेबल है। और आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, और यदि आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। थैंक यू दोस्तों।